इफेक्ट्स, जो कि वीडियो को और ओपी बनाते हैं। मैं अपने ज्यादातर साउंड इफेक्ट्स यूट्यूब और क्रोम से उठाता हूँ, पर आज मैं इन्हें घर पे बनाने वाला हूँ। सबसे पहले लिया पेपर एंड देन उससे हमने निकाली ये साउंड। उसके बाद लिया मैंने यहाँ पे एक ग्लास एंड उसके अंदर डाला पानी। फिर मैंने ली कीबोर्ड की साउंड और माउस की साउंड। फिर लिया पेन एंड उससे साउंड निकाली और फिर करी सीपीयू की वॉइस रिकॉर्ड। तो गाइस ऐसे मेरे कुछ साउंड इफेक्ट्स बाकी ऐसी और शॉर्ट्स के लिए कर दो सब्सक्राइब।